नक्का मुंह में रखें, उनसे बोलो चबा के खा लें और वो नीम गर्म पानी पी लें। 2-3 दिन पियेंगी, उनको उल्टी सी होगी जिससे उनका जो जमा हुआ है सब निकलेगा और खांसी ठीक हो जाएगी। और जब अगर खुश खांसी हो तो थोड़ी सी चीनी पका दिया करो, फौरन खांसी ठीक हो जाती है। ठीक है। नीम गर्म पानी, ठंडी चीज़ें छोड़ दें, ठंडा पानी छोड़ दें, सादा पानी पिएं और मिट्टी के बर्तन में अगर पानी रख दो तो वो भी बहुत अच्छी उसकी तासीर होती है। ठीक है, करके देखो इंशाल्लाह। कभी शहद गरम करके खिला दो, उसमें अजवाइन के दाने डाल दो, थोड़ी सी अदरक डाल दो, इस तरह की चीज़ें करती रहो, उसमें कोई नुकसान नहीं है और खांसी भी ठीक रहेगी। A1। अच्छा, ये तो आपा ने कफ का बता दिया। आपा कफ की बात हो रही थी तो वो दोबारा से पूछ रहे हैं, हमारी फेसबुक पर हैं, वो कहती है वो बेसिकली प्रेग्नेंट है, तो क्या वो खांसी के लिए क्या करें? देखो, अगर तुम बेटा प्रेग्नेंट में मुनक्के वगैरह नहीं खाऊंगी, जाहिर है कभी गर्मी है, कभी कोई चीज़ हो जाए। अगर आपको खांसी है तो आप शहद खा सकते हो, शहद को ज़रा सा गर्म करो, शहद तो बहुत अच्छी चीज़ है। शहद में आप एक थोड़ी सी अदरक डाली, उसको पकाया और ठंडा करके अब चम्मच ले लिया। ठीक है। और ज़रा सी एहतियात रखो, अगर खांसी फ़ौरन उठ रही है तो थोड़ी सी चीनी खांसी, चीनी में तो कोई नुकसान नहीं है। हाँ। इतनी सी चीनी मुंह में डाली, खांसी रुक जाती है। ठीक है। ठीक है। ऑलराइट। अच्छा जी, तो ये देखो है। ये हो गए। वाह, क्या खुशबू आ रही है, एकदम लग रहे हैं गले में मसाले। अब इसको हम उठा के रखते हैं, इधर रख देते हैं पीछे। मैं ले जाऊँ आपा? नहीं, ठीक है, आप ऐसे रखती हैं और फिर हम आपा ब्रेक लेते हैं और फिर मजरासी कीमा की तरफ आते हैं। और राइट, ब्रेक से पहले अनाउंसमेंट भी बता दें, जी एक्सपो सेंटर में एग्जीबिशन हो रही है, मसाला टीवी का फूड कोर्ट है। और जब मसाला टीवी का फूड कोर्ट है तो फिर आप लोगों के लिए है इम्पोर्टेंट एक बात कि आप लोग की मुलाकात हो सकती है मसाला टीवी की तमाम टीम से। शेफ्स एंड होस्ट तमाम लोग वहाँ पर मौजूद होंगे, मजेदार होगी कुकिंग।